Hoping all of you are doing well. I'm Aditi, your educator for UGC NET English Paper 2. And today, I'm not the limelight, of course. We have Priyanka with us, who has cleared UGC NET with a great, great percentile. And over to you, Priyanka. Tell me something about yourself. I'm Priyanka, and I have recently qualified UGC NET English Literature. I have finished my master's from Lovely Professional University, and it's been a year. I studied for this, and yes, finally, I have qualified it. And what was your parents' reaction the moment you passed the exam? Ma'am, they were really very happy. To be honest, very frank, unfiltered, my mother started crying. She cried like for maybe like some time, and then she called Nani to inform that she has finally qualified it. And still while delivering this message, she couldn't hold her tears. My father was happy. My brother was like, he was at the euphoric stage. He was like, Didi, you did it. I'll also do something great. Oh, wow. Like, that's inspirational. And I think as a parent, they all dream and they've seen our efforts. And jab wo din aata hai, and the moment you have cleared the exam, to mujhe lagta hai sabse zyada khushi wahi hote hai. And it totally, totally should be the right way. Perfect. So, yes, you are my Ignition Batch student. You took the course. So, kitna helpful laga wo aapko? And kya importance aapko lagta hai previous year questions ka? Will it be fine if I speak in Hindi? Yeah, perfect. Aap koi bhi bhasha mein baat karo. As you know, Gugi Wothyongo says, ki for crying, lamenting, I need my language. And for expressing my gratitude, I need my language, Hindi. Perfect. Oh, also let me tell you, we share the same state. Pehla interview, pehla success story apan kar rahe hai from a student who is also from Haryana, from an academic background jahan par English literature is not much known, at least at my area. Aur sabko lagta hai, ye agar ladki English literature mein apna degree kar rahi hai, to wo grammar seekh rahi hai, wo dictionary pad rahi hogi. Aur hamare paas sab aate hain heavy words poochne ke liye, iska matlab kya hai, hamare liye ek essay likh do. But we don't actually read all of that. We do read literature and works, and apart from Chetan Bhagat and popular fiction, hum aur bahut sara fiction aur literature padhte hain. And you're also from Haryana. I'm sure ki aap ye meri bhavnaye samajh pa rahe honge. Yes. So, pehle na, when I was preparing, matlab maine apna syllabus bahut baari multiple times revise kar liya tha. And December attempt diya, to mujhe laga ki yaar ye kya hai, matlab questions hi kahan se aa rahe hain. To somebody, my friend told me ki Priyanka PYQs laga, PYQs usne nahi lagaya, is wajah se hua. So I was like, theek hai, kar lete hai, main khud se hi PYQs kari ja rahi hu. But I was not going, like reaching it to any place. Jaise ek spiral hota na, ghume ja rahe. It was like that. And then, phir, like ma'am came, YouTube pe first time. And I started taking your classes, it was like, something is there, like yaar ye teacher bahut sahi bata rahi hai aur bilkul to the point. Jaise I just want to iterate something ki hota kya hai, hum log kya karte hain, padhate hain easy language mein, kara dete hain to bachcho ko samajh aa jata hai. But the best part about you is that aap exact language dikhate ho, beta ye language aayegi, this is the language which is going to come in your exam. Aur fir usko easy language mein batate ho, to isse kya hota, hamare mind mein dono cheeze aa jati hai. Okay, meaning ye hai language aisi aayegi, because I feel academic English bhi hame aani chahiye. You told one more point ki you had a routine ki aap daily RC karte the, daily TI karte the, daily ek vocab ka word karte the. I took it as it is. Ki main bhi kar. Finally, there are students who have been taking the approach. Thank you. I was a silent student though, but I just took it like as it is. Maine ek proper wo banaya tha apna, samne diwar pe chipka diya. Aur daily tick karna mera tha. Daily TI, daily RC. और डेली आई एक नहीं दो आरसी करती थी मैं, पेपर वन के लिए भी, पेपर टू के लिए भी, ठीक है. और आपकी वीडियोस फिक्स और अपना पीवाईक्यू. बट फिर जून एग्जाम हुआ, वहां पे पता चला कि मैंने इग्निशन नहीं लिया और यहीं गड़बड़ हुआ है, सारा यहीं गड़बड़ हुआ है. फिर आई जस्ट सेड कि पापा मुझे इग्निशन लेना है, और क्योंकि उसमें पीवाईक्यूज वगैरह अच्छे से डिटेल में करा दे. फर्स्ट ऑफ ऑल आई वाज थिंकिंग यार खुद ही कर लेती ना मैं, बट आई थॉट कि नहीं लिया है तो कुछ रीजन होगा, लेट्स टेक इट. और मैंने जब क्लासेस लेना शुरू की, यू वॉन्ट बिलीव मेरा रिएक्शन पता कैसा था. क्यों तो मैं भी कर रही थी, सॉरी फॉर द लाइक डिस्टर्बेंस. तो मेरा क्या, तो मैंने जब आपकी फर्स्ट टाइम वीडियोस देखी ना, पेपर वन की भी, पेपर टू की भी, आई वाज लाइक ऐसे करते हैं पीवाईक्यूज, मतलब
होता है, हर चीज को डिटेल में पढ़ना होता है। मैं तो क्वेश्चन देखा आंसर किया खत्म, तो हर राइटर को इतना डिटेल में करना होता है। एंड द वे यू एक्सप्लेन्ड एवरीथिंग, मतलब डिटेल में, और ऐसे नहीं कि आप स्पून फीडिंग नहीं कर रहे थे कि हाँ लो ये तुम्हें अलर्ट लेना, नहीं, यू ऑलवेज टेल लाइक इसको विकिपीडिया देख के आना। एंड आई जेन्युइनली गो विकिपीडिया पे देखती थी, कुछ चीज लिस्ट बनाती थी, फिर आपसे डाउट पूछती थी कि मैम इसका क्या है, इसका क्या है। तो इग्निशन इज लाइक टेकिंग इग्निशन इज वन ऑफ द बेस्ट थिंग्स आई एवर डिड इन माय एंटायर यूजीसी नेट जर्नी, टू बी ऑनेस्ट, टू बी अनफिल्टर्ड। बहुत अच्छा लगा कि आप इग्निशन से जुड़े, एंड आई स्टिल रिमेंबर योर टेक्स्ट दैट यू टेंड टू डू ऑन द टेलीग्राम ग्रुप, रात के 2 बजे आपको ये सेशन अटेंड कर रहे हैं, फिर उसका स्क्रीन शॉट आता है, मैम ये क्या होता है, ये क्या है, एंड ऑफकोर्स आई एम एक्टिव एट दैट आर, तो मैं रिस्पॉन्ड तो करती ही थी, बट समथिंग टोल्ड मी कि कुछ तो है स्टूडेंट में, एक विल है काम करने की, और इसीलिए रात के 2 बजे हम इंस्टाग्राम स्क्रॉल नहीं कर रहे हैं, हम पढ़ रहे हैं अपने एग्जाम के लिए, बट दैट वॉज समथिंग यू डिड ग्रेट। एंड आई थिंक इनिशियल स्टेजेस में जो आप बोल रहे हो कि मैम पता नहीं था क्वेश्चन करने हैं क्या, बहुत जगह पर यही होता है, I think we don't get the right guidance and it is all about the right approach and guidance. A syllabus सबको पता है वही हमारा 10 unit है, इस 10 unit को पढ़ना है, but किस तरीके से पढ़ना है और क्या हमें approach follow करना है, क्या हमें सब कुछ पढ़ लेना है या एक smart study करनी है, how to filter all those areas. So I think you did that. ये best part था, आपने चीज बहुत अच्छे से कराई वाली चीज की, जैसे कई question होते थे जिसका इतना वो नहीं था, ठीक है skip कर दो, ये important है, अगर नहीं भी आया तो उसके बाद विकिपीडिया पे देख लो, द बेस्ट थिंग इज टू लुक ओवर, देख लो, आंखों से निकाल लो, वो चीज एग्जाम में काम आई है मुझे, बिकॉज ऑल ऑफ दोस डाटा स्टोर्स इन बैक इन द माइंड, और जरूरी नहीं है आपको वो हर चीज याद करनी है, अगर आंखों से नजरों से निकली है बाय चांस वो क्वेश्चन किसी भी तरीके में दिख गया, तो आपको लगेगा कि ये मैंने किया है, मैं इसको एलिमिनेट कर सकती हूँ या फिर यही मेरा आंसर होगा, तो मतलब उस रिगार्ड में हमें बहुत हेल्प मिलती है, एंड विकिपीडिया इज वन ऑफ द बेस्ट सोर्स। आज आप एक राइटर के बारे में सर्च कर रहे हैं, वहां से आपको 4 राइटर्स और मिलते हैं, सो हर्ज क्या है क्यों सर्च नहीं करना, बट ग्रेट, यस, ओके, सो दैट वाज ऑल अबाउट इग्निशन बैच दैट टर्नड आउट वंडरफुल फॉर यू, आई एम ग्रेट। मुझे एक और रिव्यू भी देना इग्निशन बैच का, सॉरी टू कट इन, पेपर 1 का। Yes. Paper 1 was like legendary. Paper 1, I couldn't inform Aditi ma'am about ki result ho gaya. But mere kahan paper 1 mein 21, 22 marks, 25 jata tha. I scored 35 because of English. Ma'am ne itne easy tarike se karaya na, matlab ICT, I love technical things. Aur itna kabhi dhyan nahi diya. But when I was actually starting, realized ki yaar, it's like I love this also. To Rachna ma'am ko bahut achhe se padhati hai. Mujhe kahan Indian education, इंडियन वाला जो पार्ट हमारा है वो नहीं है, वो समझ में आता, मुझे बोल दिया इंडियन लॉजिक, एग्जैक्टली वो होता नहीं था, तो बहुत इजीली आपकी टीचिंग एप्टीट्यूड की वीडियोस मैं देखती थी, साइलेंटली बैठ के नोट्स बनाती रहती थी क्योंकि टाइप नहीं कर पाती थी मैं दोनों चीजें, बट पेपर 1 पूरी टीम ही बहुत अच्छी है पेपर 1 की, अब पेपर 2 की, यस अब तो हुई, तो पेपर 1 पहुंच गया पूरी टीम के पास एंड पेपर 2 हम हैं यहाँ पर, बट थैंक यू यू आर सो स्वीट। हरियाणा के लोगों में एक अलग टशन रहता है बात करने का, बट यू आर नॉट इनटू दैट, यू हैव अ वेरी पोलाइट एंड अ वेरी स्वीट वॉइस, आई थिंक आई रियली लाइक दैट। ओके, सो ऑन द यूट्यूब वीडियोज ऑल्सो, इग्निशन से हट के हम बात करें, अपन वहाँ पर कॉन्टेंट की बात करते हैं, बट I tend to provide not anything and everything but just the quality oriented content. कि जैसे आज एक narrative के बारे में अपन बात कर रहे हैं, तो सिर्फ important writers और works पे करें, ज़्यादा उनके और PhD हमें करना नहीं है इतना आगे उस particular subject में, तो I don't know how that turned out for you, especially the YouTube videos apart from Ignition Badge. जैसे हमने दलित के ऊपर पूरा सेशन लिया एक, और वहाँ से क्वेश्चंस भी आए, हमने इंडियन लिटरेचर पे बात करी, हमने अमेरिकन पे बात करी, हमने 4-4 घंटे के मैराथॉन्स लिए, तो फॉर मी इट वाज समथिंग दैट आई डिड और अपने कंफर्ट जोन से बाहर निकल के, ताकि स्टूडेंट को हेल्पफुल लगे। अब आपके लिए वो कितना हेल्पफुल रहा था ये मुझे आप बताओगे। Why are you thinking कि आपने YouTube पे कम कंटेंट दिया, मुझे तो YouTube का कंटेंट भी बहुत अच्छा लगता था। सीरियसली दलित के बारे में I did not like knew, but इतना नहीं, but when you told me, मैंने एक छोटा सा नोटबुक बना रखा था, तो उसपे सारा I wrote it, everything, और फिर उसके बाद पेपर के एक दिन पहले सारा रिवाइज करके गई थी मैं। तो पहले जैसे queer studies है, graphic narratives है, अगर हम ये सब कवर नहीं करेंगे तो फिर we won't be able to pass the exam. मतलब जितना नैरेटिव डिसाइडेड है 10 यूनिट वो तो करना ही करना है ना, वो तो मेजॉरिटी ऑफ द स्टूडेंट कर ही रहा है, आपको अगर कुछ अलग करना है ताकि आपके हाथ में JRF हो बिल्कुल कम स्टूडेंट्स में, या आप नेट भी क्वालिफाई कर पाएं, तो वो एरियाज तो आपको इंट्रोड्यूस कराना ही पड़ेगा खुद से।
एंड आई थिंक दैट वॉज ऑल्सो माई रिस्पॉन्सिबिलिटी टू डू दैट. यूट्यूब प्लेटफॉर्म है या पेड बैच हूँ, और यूट्यूब पर हाँ मैं कॉन्टेंट ज़्यादा देती हूँ. आई नो दैट, बट आई थिंक देना कंटेंट चाहिए. बहुत थे। आई स्टिल रिमेम्बर आप यूट्यूब पे एक अमेरिकन लिटरेचर का आपने एमसीक्यू कराया था, तो मैं बैच नहीं ले मतलब क्लास नहीं ले पाई थी लाइव वाले, तो मैंने बाद में फटाफट 2x पे देखा और फिर पीडीएफ निकालती थी उसको 2 बार रिवाइज करती थी। तो दिस इज हाउ आई यूज्ड टू डू, लाइक मुझे लगता है कि पीवाईक्यूज एमसीक्यूज आर रियली एन इम्पोर्टेंट पार्ट या द इन। बॉटम अप्रोच दैट वी फॉलो. यस, कोई कॉन्सेप्ट नहीं पता, क्वेश्चन का एक ऑप्शन नहीं पता, तो उसके बारे में डिटेल में सर्च कर लो, वहां से हमारा पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाता है, रादर देन कवरिंग पेज टू पेज फ्रॉम अ स्टैंडर्ड बुक. सो वर देर एनी स्टैंडर्ड बुक्स विद यू दैट यू कंप्लीटेड? जैसे तीन चार हर सब्जेक्ट में हमारी स्टैंडर्ड बुक्स रहती हैं, कुछ स्टूडेंट्स हैं पेज टू पेज पढ़ते हैं और कुछ स्टूडेंट्स हैं जो स्किम करते हैं. सो वट वॉज समथिंग दैट यू डिड? I did nothing. I just I watched videos, made notes. क्योंकि मुझे लगता है कि मैम इतना अच्छे से करा रही तो इनफ है, मैं ये हमेशा ही सोचती हूँ, और मेरा मुझे कोई जरूरत ही नहीं पड़ी, मतलब वो मुझे इनफ लगता था। और आई अपार्ट लाइक फ्रॉम योर दैट ऑनेस्टी मैं हियर. क्यों, मतलब मेरे पास पढ़ी है बुक्स, पता है मेरे पास वो पढ़ी है, सॉरी आई रूपनिधि कांट रिकॉल बुक्स, बट यस आई हैव बुक्स, बट मैंने खरीदी भी थी, ली थोड़ा पढ़ा फिर मैंने वापसी रख दी। ये बहुत डिटेल है, मैं टू द पॉइंट पढ़ना चाहती हूँ। हाँ, आई फील इतना टाइम भी नहीं होता है हमारे पास कि हम पेज टू पेज चले जाएं, एंड नॉट एवरी टाइम दैट हेल्प्स. अगर हम एक किताब को पेज टू पेज पढ़ेंगे तो हम कभी ख़त्म नहीं कर पाएंगे लिटरेचर, बिकॉज ऑफ कोर्स इट इज़ वेरी वास्ट एंड एंडलेस, क्योंकि हमने पेपर के थ्रू देख ही लिया है. आप कितना भी पढ़ के चले जाओ, देर ऑलवेज बी सम एरिया जो आपको लगेगा हमें यहाँ से कुछ नहीं आता है. सो यस. एलेक्जेंडर पोप तो बाद में बन लेंगे ना, कि पूरा डिटेल भी पढ़ के तो बाद में करेंगे। मेरे लिए लाइक एग्जाम इज इम्पोर्टेंट, तो यहाँ पे मुझे लगता है द प्रोफाइल प्रायोरिटी, यस, होना चाहिए। बिकॉज द मोमेंट यू क्लियर योर एग्जाम देन यू कैन मूव ऑन टू योर स्टेप सेकेंड और स्टेप टू. और रही बात वाई वी चोज लिटरेचर इन द फर्स्ट प्लेस, यस, हमें उस सब्जेक्ट में इंटरेस्ट था. कुछ स्टूडेंट्स को होता है हमें मैम कहीं और मिल नहीं रहा था तो हमने लिटरेचर ले लिया, बट वट वॉज द ऑप्शन फॉर यू टू परस्यू लिटरेचर? आई वॉज अ कॉमर्स स्टूडेंट अर्लियर, एंड फिर ना माई फादर सेड कि ओके प्रियंका लेट्स डू अ थिंग, इंग्लिश स्पीकिंग कोर्स होता है वहाँ जाओ और अपना थोड़ा इंग्लिश पे वर्क करो। लाइक ओके सो वेन देयर आई मेट अ टीचर, हिज नेम इज गुरुमन सर, लाइक ही इज नो मोर, तो ही द वे ही टॉट इन द क्लास आई स्टार्टेड लविंग लिटरे लाइक इंग्लिश, नॉट लिटरेचर इंग्लिश, एंड देन आई गॉट अ जॉब एज अ ग्रामर टीचर, आई टॉट देयर वाह, यू एंड हैव वर्क्ड एज वेल. अरे ग्रेट. यस देन आई टुक लाइक छोटे बच्चों की बुक्स एंड देन आई रेड इट, एंड देन आई रियलाइज कि लिटरेचर सो डीप, लाइक छोटे बच्चों की बुक्स में भी देर आर सो मैनी स्टोरीज, लाइक वी हैव ओलिवर ट्विस्ट एंड बच्चों के में एक पार्ट है ओलिवर ट्विस्ट का, तो मतलब इतने डीप टॉपिक्स पे लोग बहुत छोटे छोटे चैप्टर्स के फॉर्म में दे रहे हैं। द लव विच आई स्टार्टेड ओवर देयर फॉर लिटरेचर, आई थॉट ओके मास्टर्स तो करनी पेंडिंग है ना, लेट्स डू मास्टर्स इन इंग्लिश That's लिटरेचर, interesting. Wow. एंड देन ओवर द ईयर्स लाइक फॉर द पास्ट लाइक फॉर द 2 ईयर्स आई स्टडीड देयर, आई लेजिट रेड बुक्स, लाइक आई लेजिट रेड टेक्स्ट इंस्टेड ऑफ गोइंग थ्रू समरीज, बिकॉज इट इज लाइक द बेस्ट पार्ट, लाइक समरीज तो सभी पढ़ लेते हैं, वट इज डिफरेंट अबाउट मी, सो आई Exactly. लव, Yes. सो आई रेड टेक्स्ट, आई रेड टेक्स्ट फॉर लिटरेरी थ्योरीज ऑल्सो, Wow. Great. 2 बार 3 बार 4 बार, लाइक आई वॉज नॉट टू एबल टू अंडरस्टैंड एनी थिंग, फिर मेरे टीचर ने कहा कि नहीं आया समझ, क्या हो गया 5 बार पढ़ लो क्या हो जाएगा, तो आई यूज टू रीड लाइक पूरी पूरी रात बैठ के आई यूज टू आई रीड, थिंक आई हैव ये रेड अप्रोच होना बहुत ज़रूरी है कि कोई जॉन चीज़ अभी मिल्टन समझ का। नहीं आई है तो क्या हो गया, एक बार और पढ़ लूँ, हो सकता है हाँ उस तो वाले इसलिए अटेम्प्ट में आ जाए. एंड इट इज़ ओके टू टेक ब्रेक्स. फॉर एग्जाम्पल, यू आर नॉट टूडे अंडरस्टैंडिंग लिटरेरी थियरी का एक पार्ट, आपको नहीं समझ आ रहा है फूको सर्वेलेंस के बारे में क्या बोल रहे हैं, तो आप जाके ग्रामशी का हेजमनी पढ़ लो ना. आप थोड़ी देर बाद आ जाओ सर्वेलेंस पे, हो सकता है आपको समझ आ जाए, हो सकता है आपको एक पर्टिकुलर टेक्स्ट से कॉन्सेप्ट नहीं समझ आ रहा, देन ट्राई टू स्विच ओवर यूट्यूब, ओवर सम ऑफ द वीडियोज, बेसिक 2 मिनट का समरी, हो सकता है समझ आ जाए. तो ऑप्शंस बहुत सारे हैं. यस मैम अग्री, लेट परफेक्ट. थ्योरी क्योंकि मैंने लेट थ्योरी के टेक्स्ट पढ़ा था, तो दिस रियली हेल्प मी इन दिस प्रिपरेशन जर्नी, क्योंकि लेट थ्योरी इज लाइक टेकिंग मैक्सिमम पार्ट, 22-25 मार्क्स का लेट थ्योरी यस, आता है, तो इट रियली हेल्प मी, बाकी लाइक योर कंटेंट कमिंग वाज फ्रॉम अ टॉप। स्टूडेंट, लिटरेरी थ्योरी से इतना पोर्शन आता है. सो द मोमेंट व्हेन आई से एम नॉट सेइंग इन अ बबल, आता है लिटरेरी थ्योरी, कल्चरल स्टडीज, लिटरेरी क्रिटिसिज्म से इतने क्वेश्चंस,
बिकॉज नो मैटर हाउ मच वी फोकस ऑन ब्रिटिश लिटरेचर, ऑफकोर्स हमारा मेजर पोर्शन वहाँ से आता है, बट यू कांट जस्ट नेग्लेक्ट एंड रिफ्यूज योर यूनिट 7, 8 and 9. एंड द मोमेंट यू वॉन्ट टू क्लियर नेट एंड जेआरएफ, यू हैव टू कम्प्लीट योर 7, 8 and 9 यूनिट्स. एंड ऑल्सो आई फील दे आर वेरी स्कोरिंग ऑल्सो. डायरेक्ट क्वेश्चन आता है टू द पॉइंट, थियरिस्ट को क्या टर्म कॉइन किया है, मैच कर दो. न्यू हिस्टोरिसिज्म क्या है, बता दो स्टेटमेंट, ट्रू है, फॉल्स है, करेक्ट है. इतना टू द पॉइंट क्वेश्चन आता है एंड आई फील वो तो हमें पहला करना चाहिए. दिस शुड बी एग्जैक्टली अ सेकंड प्रायोरिटी अपार्ट फ्रॉम ब्रिटिश लिटरेचर. थैंक यू प्रियंका फॉर मेकिंग दैट पॉइंट. एंड आपका स्केड्यूल के बारे में कुछ बताओ. हाउ हाउ वॉज योर टाइम मैनेजमेंट, कैसे दिन में कैसे पढ़ाई करते थे? सो आई हैड दिस थिंग इन माई माइंड पहले, लाइक आई आई टेल यू टू शेड्यूल्स विच आई फॉलोड. फर्स्ट वॉज कि सिर्फ 3-4 घंटे पढ़ा और हो गया, विच आई फेल लाइक इट्स नॉट इनफ. सेकेंड ना आई वॉच आदिति मैम का एक वीडियो, देयर वाज वन वीडियो शी सेड कि यू शुड हैव दिस अप्रोच, कि अगर ये नहीं मिला ना तो जिंदगी खत्म हो जाएगी, यू शुड हैव दिस अप्रोच फॉर दिस एग्जाम. लाइक हाँ शी इज राइट. एंड देन आई री मेड माई प्लान एंड आई प्लान लाइक कि दिन में 11 घंटे तो पढ़ना ही है कुछ भी हो जाए. सो आई मेड दिस अप्रोच 11 आवर्स की. I was not able to do it every single day, sometimes 10 hours, sometimes 9 hours, but my surety was ki din mein 11 hours padhne padhne. And then I used to divide it. Subah I used to wake up at 6, 6:30. Uske baad sabse pehle I used to do a test. ठीक है, मॉक लगा लिया कहीं से, या फिर जेआरएफ अड्डा की जो ट्यूसडे और थर्सडे आता है उससे वो भी लगाती थी मैं. एंड देन पीवाईक्यूज लगाती थी. पहले मैं खुद को सॉल्व करती थी, फिर उसके बाद मैं आपकी वीडियो देखती थी, पता चल मैं किस लेवल पे कहाँ रैंक करती हूँ. तो हाँ, तो मेरा मॉर्निंग का फिक्स होता था, सुबह उठ के मैंने पेपर लगाना ही लगाना है. एंड देन थोड़ा रेस्ट करके आई माई इट वॉज फिक्स की पेपर 1 उठाना है 12 से लेके 4 बजे तक, क्योंकि थोड़ा सा लेथार्जिक होता है पेपर 1 सम रियली इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट. तो उसकी वीडियोज देखना, इग्निशन मैच के, तो मेरे इग्निशन मैच में बहुत सारे वीडियोज होते थे, उसको फिनिश करना, नोट्स बनाना, रिवाइज करना. शाम में 1 घंटा 5 to 6 की आपकी लाइव होती थी, वहां पे लाइव ज्वाइन होती थी. अगर इन केस नहीं कर पा रही तो आई मेक श्योर टू मेक इट प्रोडक्टिव. आरसी कर लिया, डीआई कर लिया. आरसी डे वाज फिक्स्ड, मेरा डेली था, वो तो करना ही करना है, कुछ और होना, और एक वर्ड तो करना ही डेली. आरसी में कितने वर्ड आ जाते थे जो हमें होते थे कि तो पता ही नहीं है. ठीक है, तो वो करती थी. शाम में फिर फिक्स्ड होता था मेरा वापसी पेपर 2, जब मैं आपको फोटो भेजती थी कि मैम ये क्या है. वो शाम थी, वो रात थी, रात के 2 बजे, रात के 2:30 बजे, तो ऐसे हो जाता. तो दिस वाज माय शेड्यूल. ग्रेट. सो वर देयर एनी एरियाज यू डिडंट कवर? फॉर एग्जांपल देयर इज ऑलवेज अ स्टूडेंट हु डिडंट कवर 1 unit or 2 unit. जैसे हमने पेपर 1 से कुछ कवर नहीं किया, पेपर 2 से नहीं करा, तो आपके लिए ऐसे वो कौन से एरियाज थे? LGBTQ. ओके, सो क्वियर स्टडीज आपने नहीं इतना कवर किया, क्योंकि वो मुझे मतलब आई जस्ट क्रैम्ड इट, मतलब समझ तो मुझे खास नहीं आया था. आई क्रैम्ड इट क्योंकि मुझे पता एग्जाम के लिए, मैंने कहा पढ़ूंगी मैं इसको बाद में, अभी एग्जाम के लिए मुझे, क्योंकि मुझे पता डायरेक्ट क्वेश्चन आएंगे, इतना वो नहीं आएगा डीप इसमें से. तो मैंने वर्क राइटर और डेट्स और बुक का प्राइस साहित्य अकाडमी, वो आपने कहा था उसको तो मैं बिल्कुल रट के गई थी, क्योंकि कोई ऑप्शन नहीं छोड़ सकती मैं इस बार. और इस बार आई डोंट नो आपने आप कौन से शिफ्ट में थे, बट एस्टैब्लिशमेंट ईयर पे भी क्वेश्चन आया था कि बुकर प्राइज, नोबेल प्राइज, साहित्य अकादमी, एस्टैब्लिशमेंट ईयर 2, एंड द सेम क्वेश्चन वी हैव कवर्ड इन द मैराथॉन्स. सो वहां पे आई दिस वन स्टूडेंट की मैम बुकर प्राइज के ऑथर्स में से क्वेश्चन आता है, आप ईयर में से दे रहे हो, एंड वही सेम क्वेश्चन आपका पेपर में भी देखने को मिला. एंड आई वॉज सरप्राइज बिकॉज वो बहुत रैंडम एक क्वेश्चन जनरेट किया था एंड सेम क्वेश्चन केम इन द एग्जाम. And when I saw the question, I was like, ये तो आता है. But yes, prize winners से बहुत question आते हैं. अगर आपके prize winners में से direct question नहीं आ रहे कि भाई 1992 में किसको मिला है, 2005 में किसको मिला है, तो at least उन writers और उन works से related question जरूर आता है. तो in a way, when we talk about top 50 writers हमें cover करने हैं, top 60, टॉप 20 राइटर्स आपको कवर करने हैं, आप बोलते मैम लिस्ट दे दो, तो दिस इज द एंटायर लिस्ट. आप मैंने आपको पूरा का पूरा सोर्स दे दिया है, आप यहाँ से राइटर्स उठाओ, उनके वर्क्स के कैरेक्टर्स करो, 1-2 लाइन का बस समरी देखो, आपका काम खत्म हो गया. ग्रेट. यस मैम.
You are making good points, and I think that is the reason you have qualified your paper because you have followed the right strategy. The moment we say कि एक बच्चे के पास एक इतना content होना चाहिए कि उसने इतने सारे content में से content filter भी कर लिया और अपना एक सही सोर्स भी ढूंढ लिया, भाई कहाँ से मुझे कवर करना है, किसका कवर करना है, और फिर खुद से भी मेहनत की है, क्वेश्चंस प्रैक्टिस किए डेली बेसिस पर, एक स्केड्यूल बना के रखा. Since you talked about this, I just want to add one more point. You made a video about magazines. Yes, magazine periodicals. Magazines, periodicals. Like it was old video, but I watched it. I just took the entire PDF. और उसमें से क्वेश्चन आया था, गार्जियन वाली आई थी, पूछा गया था. मैगज़ीन पीरियोडिकल इज दैट वन सेशन जो मैंने यूट्यूब पे फुल फ्लेज्ड लिया है विदाउट वंडरिंग कि मैं कितना कंटेंट दे रही हूँ. मैंने वहाँ पे ए टू जेड सारी पीरियोडिकल्स कवर करी है एंड वहाँ से क्वेश्चन हर बार आता है, हर बार हर अटेम्प्ट में आपको देखने को मिलता है, बी इट स्पेक्टेटर, गार्डियन. और इस बार वही एक क्वेश्चन आया था कि द मोमेंट वन पीरियोडिकल वॉज एंडेड तो दूसरा कौन सा उस वक्त पे फिर शुरू हुआ, इस तरीके से क्वेश्चन भी बन के आया. एंड यू नो हाउ आई सॉल्व दैट क्वेश्चन, आपकी मुझे अप्रोच याद आ गई थी एग्जाम में बैठे बैठे. यू सेड वन थिंग कि तुम्हें ऐसे याद नहीं हो रहा कि कौन सा कब आया था, जस्ट एक नाम से याद कर लो किसका पहला था. तो व्हेन आई वाज लाइक सॉल्विंग द क्वेश्चन, मैं सोच रही थी यार इसका कार्ड था क्या था, बट ओके फिर उस वक्त मेरे माइंड में क्लिक किया एंड आई वाज लाइक ओके दिस इज द आंसर. परफेक्ट. एंड हाउ वर द क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर क्वेश्चंस फॉर यू, हाउ डिड योर कोर्स हेल्प यू टू सॉल्व क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर क्वेश्चंस? You asked such a nice question. For chronology, what did I do was ignition में class लेते थे, ठीक है? आप ये बता देते, मैंने एक छोटी सी notebook बना रखी थी, only for chronology. इतना सा diary था छोटी सी, I used to write it. जो भी date बताए, I used to write it. और learn करती थी, मैं उसको बहुत मजे मजे में, जैसे अब Frankfurt School है, उसका 1923 है, if I'm not wrong. तो मैं उसको ऐसे याद करती थी कि हम लोग Frank कब होते हैं, 19 years में होते हैं. फूट मतलब पिटाई टाइप खाना, फूट एग्जाम्पल वैसे फुट्टे से मारना, मतलब स्केल से मारना, पिटाई खाना. क्यों? क्योंकि हमने 23 वाली हरकतें करी है. आई यूज टू लर्न क्रोनोलॉजी लाइक दिस की फ्रैंकफर्ट 19 की उम्र में 23 वाली हरकतें की है, तभी ऐसा हुआ. सो आई यूज टू मेक एन डायरी और उसमें से डेली उसको फिर रिवाइज करती रहती थी. वॉक किया, आपने कहा था जब भी 5 मिनट भी मिले ना उसको प्रोडक्टिव बनाओ. तो आई लेजिट फॉलोड इट, लाइक आंख बंद करके ना इधर देखा ना उधर देखा. ओके मैम ने कैसे, अभी मुझे खुशी हो रही है बहुत कि कोई मेरे वर्ड्स को बहुत सीरियसली ले रहा है. थैंक यू सो मच. Because yes, ब्रेक्स को अगर आप प्रोडक्टिव बना लेते हैं, पहला आप उस गिल्ट ट्रिप पे नहीं जाते हैं कि यार मैं ब्रेक भी ले रही हूँ, मैं पढ़ भी नहीं रही हूँ. अरे किसने बोला मैं नहीं पढ़ रही, मैंने जो रिविजन का नोट्स बनाया है, आई हैव बीन रिवाइजिंग दैट. सो फॉर एग्जाम्पल वी हैव सम ऑफ दी टॉप मोस्ट रेपिटेटिव राइटर्स, जैसे हमारे पास जॉर्ज एलियट है, थॉमस हार्डी, जेन ऑस्टन, ब्रॉन्टे, शेक्सपियर, डिकेंस. तो आपको जब पता है क्वेश्चन यहाँ से आते हैं तो क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में भी आते हैं. तो जैसे आपने अपना निमोनिक बना के, स्टोरी लाइन बना के ईयर को याद किया, वही सेम पैटर्न हमें इनमें भी करना होता है. So I've been very repetitive when it comes to mnemonics, क्योंकि ईयर हमें ऐसे ही तो याद होने जाएंगे ना, इतना अच्छे दिमाग के साथ तो हम पैदा हुए नहीं है, वो तो हमें बिल्ड करना पड़ता है. तो वो इसी तरीके से बिल्ड होता है. ग्रेट. इट फील्स नाइस टू नो दैट वी हैव ऑलमोस्ट अप्लाइड ऑल ऑफ द एरियाज दैट आई हैव टॉक्ड अबाउट एट सम पॉइंट और द अदर. एंड टू बी ऑनेस्ट आई एम वेरी रेपिटेटिव व्हेन इट कम्स टू लिटरेरी टर्म्स, वर्ड ऑफ द डे, क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर से ही अपनी तैयारी को करूं. लिटरेरी टर्म्स वाला भी आई वुड लाइक टू लाइक दैट. आई लेजिट डिड इट एंड आई लाइक व्हेन इट वाज माय फिक्स्ड की लिटरेरी थ्योरी की भी एक थ्योरी डेली करनी है और लिटरेरी टर्म भी करनी है. इट वाज माय फिक्स्ड थिंग. तो बहुत सारी, और अभी भी जब मैं बोर होती हूं तो मैं, मेरे पास पीडीएफ रखा हुआ है एमएस अब्राहम से. Wow, great. MH Abrams भी है प्रियंका के पास. So the sole reason she's here sitting with me, having an interview, qualified UGC NET with great, great percentile, MH Abrams है, literary terms क्या है, word of the day क्या है, anything and everything. Yes, perfect. अब तो आपको जयपुर आना ही पड़ेगा, मिलना तो पड़ेगा. ओके, सो आई थिंक वी हैव अ लॉट मोर क्वेश्चंस, बट ठीक है, रैप अप करते हैं एंड विल कवर ऑफ, विल टॉक ऑफ कैमरा एज वेल. बट यस, जाने से पहले आप स्टूडेंट्स को कुछ बोलना चाहोगे, स्पेशली दोज हु आर प्रिपेयरिंग, एनीथिंग यू वांट टू टेल देम रिगार्डिंग द कोर्स? इज इट वर्थ इन्वेस्टिंग इनटू अ कोर्स? कि आप एक सेल्फ बिगिनर, आप कहीं पे भी पैसा दे रहे हो या आप कहीं सही जगह पे पैसा दे रहे हो, आपको वो कैसे फाइंड आउट करना रहता है एज अ स्टूडेंट? तो आई थिंक आपसे ज्यादा और आपसे बेहतर मुझे नहीं लगता कोई बता पाएगा. दूसरा कि आप अगर सेल्फ स्टडी करना चाह रहे हैं, इफ यू आर अ बिगिनर, तो
ऑफ कोर्स सेल्फ स्टडी इज अ वेरी ब्यूटीफुल जर्नी, वो भी करें, बट उसके साथ साथ आप और कहाँ पे अपने रिसोर्सेज इकट्ठे कर सकते हैं, फिल्टर कर सकते हैं, एनीथिंग एनीथिंग यू वुड लाइक टू कमेंट ऑन? फर्स्ट वॉज कि सॉरी मेरी भी मेमोरी बहुत फर्स्ट पॉइंट वॉज कि हमें कैसे करना चाहिए कैसे एज अ स्टूडेंट. तो स्टूडेंट मेरा एक ही मैसेज होगा बहुत क्रिस्प क्लियर लाइन. देयर इज अ लाइन बाय लाइक आई डोंट रिमेम्बर द लाइन ऑफ दैट राइटर, बट ही सेज कि दिस इज लाइक इफ देयर आर टू टाइप्स ऑफ स्टूडेंट्स. फर्स्ट स्टूडेंट इज कि जिसका हो ही नहीं रहा है, जो बार बार अटेम्प्ट कर रहा है. तो देयर इज अ लाइन व्हिच आई वुड लाइक टू कोट फॉर देम. Just give me a second. I'll just quote the exact yeah, line yeah, perfect, for them. Perfect. Take your time. So yeah, it's fun, fight more, the best and the last. It's yes. So I always keep this in my mind. कि जब भी लगे ना कि नहीं हो रहा, क्यों नहीं हो रहा? We can do it. We have got this courage in us. कि हम literature का इतना tough exam होते हैं. UPSC वगैरह है बहुत tough, yes. But literature अपने आप में बहुत tough exam है. तो always remember this thing कि अभी नहीं हो रहा, आगे होगा. ऐसा नहीं होता है कि नहीं होगा. अगर तुम्हें लग रहा है कि मैं बार बार एक ही चीज में स्टक हो रहा हूँ कि या हो रही हूँ कि मेरे मार्क्स नहीं बढ़ रहे, जस्ट एक बार PYQ लगाओ, देखो कहाँ कहाँ पे गलती कर रहे हैं एंड स्टार्ट वर्किंग ऑन इट. अगर लेट थ्योरी नहीं आती, लेट थ्योरी की वीडियोस देखो, मैम का चैनल बहुत प्लेलिस्ट देख लो, बहुत वीडियोज है, बहुत वीडियोज. एंड कुछ बेसिक चीजें होती है जो हमें एग्जाम निकालने में हेल्प करती है. RC मैम पता है, जब मेरे RC का मेरे मार्क्स देखे ना, 13 अराउंड क्वेश्चन मेरे ठीक थे, 13 हाँ 13 क्वेश्चन. तो आई वाज लाइक आधी जंग तो मैं नहीं जीती, आधी जंग मैं नहीं जीती. इतना पोर्शन तो हम वहीं से ले लेते हैं जो हमें एरियाज पता है कि ये तो पेपर में आएगा ही आएगा. 5 नंबर का DI आ रहा है मेरे पास, 5 क्वेश्चंस आ रहे हैं उधर मेरे पास, इतने इतने कॉम्प्रिहेंशंस हैं. तो डेली बेसिस पे आप थोड़ा सा प्रैक्टिस करो, 15 मिनट का टाइमर ही तो लगाना है. हम फोन चला हाँ, देते राइट. हैं, हमें पता भी नहीं लगता 45 मिनट्स कहाँ चले गए. उसमें से आप 15 मिनट नहीं दे सकते अपने पेपर के लिए. यस. एंड पेपर वन को सीरियसली लो. पेपर वन नहीं है, पार ही लगाता है हमारी, कुछ नहीं करना. आई स्कोर 35 पेपर वन में. वाओ एंड ग्रेट, अरे परफेक्ट, यस इट इज अ गुड स्कोर. हाँ, और मैं पेपर वन को प्रॉपर इंपॉर्टेंस देती थी. डेली 3 घंटे पेपर वन को देना. अगर हम लिटरेचर को 7 घंटे देना, पेपर वन को प्लीज टाइम दो, विच इज वेरी इंपॉर्टेंट. सो दिस वॉज द आंसर ऑफ माई. स्पीक माई टैग लाइन हियर, मेक पेपर वन योर कंपेनियन गाइज. आपका पेपर टू अनसर्टेन है, कहीं से भी क्वेश्चन आ सकता है. आप कितनी भी मेहनत कर लीजिए, आपको हमेशा लगेगा 5 से 10 क्वेश्चन अपन नहीं कर पा रहे हैं. और हमेशा रिजल्ट के दिन ऐसा लगता है, मैम मैं इतने से नंबर से रह गया. वो नंबर आप पेपर वन से पूरे कर सकते हैं. पेपर वन को कुछ नहीं करना है, वो कुछ नहीं बोलता है आपको. वो बोलता है बस मुझे अपना साथ ही बना लो, अपनी जर्नी में मुझे साथ साथ लेकर चलो. प्रैक्टिकल जो चीज़ें हैं वो आप डेली बेसिस पे याद करें, प्रैक्टिस करें. फॉर्मूलाज लिखने हैं, नहीं हो मैथ्स में अच्छे तो हर क्वेश्चन के थ्रू फॉर्मूलाज लिखो ना. बहुत एक एक क्वेश्चन आपको यूट्यूब पे समझाया जा रहा है बकायदा, अगर आपको कोई पेड बैच में भी पैसे इन्वेस्ट नहीं करने हैं तो. और दूसरा जो थेरेटिकल है उनको भी आप क्वेश्चन के फॉर्म में प्रैक्टिस करो, नोट्स बनाओ, एंड यू आर गुड टू गो. यू आर गुड टू गो. पेपर वन बहुत स्कोरिंग है करना. पेपर टू में हम मार खा जाते हैं, बट वहाँ पे आप देखो 95% बच्चे मार खाएंगे ही. एंड ऑफकोर्स येस, पेपर वन इज द की. Make paper on your companion. and for the second question, कि हमें self study करनी चाहिए या coaching लेनी चाहिए? I feel both are like, and it's like जैसे coin के दोनों parts होते हैं ना, it's like this. Self study is must. उसके बिना तो ऐसी कुछ नहीं होगा. हाँ, टीचर ने पढ़ा दिया, कोच हो. आप अगर मेरे paid batch वाले students से मिलोगे भी, ऐसा नहीं है कि मैं उनको spoon feed करा रही हूँ. Not at all. I don't do it in the ignition batch also. I've never done it on YouTube as well. I've never done it on paid batch. Unko bhi aaj slide milta hai, of course, with ending the session with word of the day literary terms. But wo apne end se bhi literary terms ko cover karte hain. Wo apne end se bhi summaries padhte hain jahan pe required hai. To bilkul spoon feed ya hum bol sakte hain ki ek educator aapko sab kara dega. Wo sirf aapko guidance de sakte hain, pattern samjha sakte hain. ओवरव्यू दे सकते हैं, क्वेश्चंस प्रैक्टिस करा सकते हैं, अप्रोच बता सकते हैं किस तरीके से पेपर सॉल्व करना है, क्या एक तरीका है. बट एट द एंड इट इज योर वर्क टू डू. सो यस, सेल्फ स्टडी इज इंपॉर्टेंट. एंड अनदर पॉइंट, कोचिंग. कोचिंग इज लाइक आई विल से कि इफ यू आर अ पर्सन विद नो इंग्लिश बैकग्राउंड लाइक मी, मेरा मास्टर्स ही था सिर्फ, आई डिड नॉट डू माय ग्रेजुएशन. कोचिंग प्लेज एन इंपॉर्टेंट रोल. क्यों? मतलब सब कहते कोचिंग क्यों ही कर रहे. कोचिंग इज एन इंपॉर्टेंट पार्ट. व्हाई? बिकॉज तुम्हें वहां सारी चीजें ना स्ट्रक्चर वे में मिलेंगी. तुम अभी देखोगे कि आज रोमांटिक का वीडियो देख रहे हो, कल जाके तुम मॉडर्न एज देखने बैठ जाओगे. विक्टोरियन तो गया ना, तुम विक्टोरियन का एसेंस नहीं समझ पाओगे. और ये चीजें सीक्वेंस में ही अच्छी लगती है, पढ़ने में भी मजा आता है, और यू कैन कनेक्ट विद द लाइक विद योर गाइड, और तुम अच्छे तरीके से समझ सकोगे. ओके,
नेक्स्ट मेरा एक स्टेप है आगे करना, बिकॉज अ गोल विदाउट अ डायरेक्शन यू विल नॉट बी रीचिंग एनी वेयर. सो कोचिंग इज एन इम्पॉर्टेंट पार्ट, एंड हाउ टू फाइंड द राइट टीचर फॉर योर सेल्फ. तो आई सजेस्ट कि सबकी यूट्यूब वीडियोज देखो, जिसका तुम्हें अच्छा लगे उसका बेस्ट लो. जाने से पहले giving you the invitation to come to Jaipur to celebrate your success, and we'll do that together. I would love to meet you and see you. और हरियाणा के हैं, vibe तो हम अच्छा कर ही लेंगे. Thank you for your time. Thank you so much that you came here. So yes, to each one of you who's watching the video right now, this is Priyanka who has qualified her exam with a great, great percentile, and we'll be having this series of success stories for a few days. और तो आप बिल्कुल चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं. एंड आई एम अदिति, योर एजुकेटर फॉर इंग्लिश. और इसी के साथ साइनिंग ऑफ. बाय.